हेलो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसे सिरप के बारे में जो खांसी के साथ सांस फूलने में मदद करता है। अस्कोरिल या सेफ सिरप। इस सिरप में होता है टर्ब्यूटालाइन जो एक ब्रोंकोडायलेटर है। मतलब ये लंग्स के मसल्स को रिलैक्स करता है और सांस लेने में आसानी देता है। इसका यूज़ अस्थमा, ब्रोंकिटिस और ब्रीथिंग प्रॉब्लम्स में होता है। एसएफ का मतलब है शुगर फ्री, तो ये डायबिटिक पेशेंट्स के लिए भी सेफ ऑप्शन है। पर याद रखें दोस्तों, ये सिरप सिर्फ डॉक्टर के कहने पर ही लेना चाहिए, क्योंकि ज़्यादा लेने से हार्ट बीट तेज़ और हाथ कांपने लग सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो यूज़फुल लगा हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना मत भूलिए।